بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نعالج خصا لنا، فقال: ما هذا؟ فقلنا: قد وها، فنحن نصلحه. فقال: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك. رواه أبو داود والترمذي. عزيز بزرگو، حدیث کے درس میں جو بیان چل رہا ہے، وہ بیان اور وہ باب کافی لمبا ہے، اس میں حدیثیں زیادہ ہے، اور اگر غور کرے تو ضرورت اس چیز کی بھی بہت زیادہ ہے کہ انسان کی توجہ آخرت کی طرف زیادہ ہونے والی بنے. ان تمام حدیثوں میں یہی بات ذکر کی جا رہی ہے. یہ آج کی حدیث پڑھی گئی، جس کا ترجمہ یہ ہے، حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم اپنے جھونپڑے کی مرمت کر رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں سے گزر ہوا تو پوچھا: کیا کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کیا: اللہ کے رسول، یہ جھونپڑا کمزور ہو گیا ہے اور ٹوٹ چکا ہے، ہم اس کی مرمت کر رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میں موت کا معاملہ اس سے جلد دیکھتا ہوں. یہ اس روایت کا ترجمہ ہے. روایت میں کیا ذکر کیا کہ حضور کا گزر ہو رہا ہے اور صحابی اپنے جھونپڑے کی مرمت کر رہے ہیں، جھونپڑا تھوڑا سدھار رہے ہیں، جس کو کہہ سکتے رینوویٹ کر رہے ہیں. رینوویٹ تو بہت زیادہ اونچا ہائی لفظ ہو جائے گا، وہ تو مکان کے لیے ہی بہتر ہے. میں اس کو کہہ سکتا ہوں کہ بس وہ جھونپڑا تھوڑا سدھار رہے تھے. تو ظاہر سی بات ہے کہ آدمی مکان کی مرمت اس لیے کرتا ہے کہ تھوڑا ٹھیک ٹھاک ہو جانے کے بعد اس میں رہے، رہنے کے لائق ہو جاوے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ موت کب آتی ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ ابھی جھونپڑا ہی ٹھیک کرنے میں لگے ہوئے ہوں اور اسی درمیان موت آ جاوے، یا جھونپڑا درست کرنے کے بعد اس میں رہنے کا اور اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع نہ ملے اور اس سے پہلے پہلے موت آ جاوے. تو حضور فرماتے ہیں جو چیز جلدی آ جانے والی ہے اس کی طرف پہلے دھیان دینا چاہیے. یہ صحابہ اور یہ صحابہ کے معلم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی کیسی تربیت فرما رہے ہیں. اس لیے کہ دیکھیے، اس روایت سے جو چیز سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، عام طور پر آدمی جو ہوتا ہے، جب اپنا مکان یا کارخانہ ہو یا اسی طریقے سے دکان ہو، یعنی جو چیزیں اس کی جائیدادیں ہوتی ہیں، ان کو بساتا ہے، اور ان کو بسانے کے بعد اس کی جب تعمیر کرتا ہے، اس کو جب بناتا ہے، یا اس کو جب تھوڑا سدھارا کرتا ہے، اس کو جب رینوویٹ کرتا ہے، تو آپ دیکھیں کہ آدمی کی طبیعت دھیرے دھیرے اسی کی طرف مائل ہونا، یعنی دماغ اسی طرف لگتا جاتا ہے زیادہ تر. پھر تعمیر کے دوران، یعنی جب گھر کا کام چل رہا ہو، آپ اس دوران میں آپ دیکھیں کہ نماز میں کھڑے ہیں، پھر بھی توجہ مکان کی طرف ہے کہ آج یہ فلاں پروگرام دے کر آئے ہیں، تو اس کے بعد جا کے صبح میں اس کو چیک کرنا ہے اور غور کرے ایسا بنا ہوگا تو اس میں اور کیا سدھارا ہو. یعنی آپ دیکھیں کہ دھیان اور توجہ اسی جانب لگ رہی ہے، چاہے فیکٹری میں کام کروا رہے ہیں، اس کو ٹھیک ٹھاک کر رہے ہیں، کہ بھائی ظاہر سی بات ہے آدمی کیا کہتا ہے مکان کے بارے میں، بار بار یہ بھائی ایک بار بنانا ہوتا ہے تو تھوڑا اچھا بناوے. تو ظاہر سی بات ہے توجہ اس بننے کے دوران پوری کی پوری اسی میں لگی ہوئی ہے انسان کی. تو ایک پروگرام ہے پورا کے پورا، اس کے ذہن میں وہ چیز چلتی رہتی ہے. جیسے فیکٹری ہے تو اس میں
अब इसको तामीर करने के बाद यानी इसको बनाने के बाद ये मशीन ऐसे लाऊंगा और ये मशीन वहाँ से मंगानी है और इसको ऐसे फिटिंग करवानी है और उसमें ये प्रोडक्शन होगा और इसकी ये प्रोसेस होगी, ये यहाँ से निकलेगा तो व्यापारी मैं यहाँ से साधूंगा और उसको ऐसे, ये पूरी प्रोसेस इंसान के जहन में चलती रहती है कि फुला इतना नफा होगा। यही हाल मकान की तामीर का होता है और यही हाल दुकान की तामीर का। तो इस रिवायत को यहाँ जिक्र करने का मकसद ये है कि यहाँ तो बात झोपड़े की हो रही है, झोपड़ा जिसको कहते हैं हम, झोपड़ा उसकी हो रही है, वो तो शहर में तो अब नजर भी नहीं आते हैं। और खैर, अब तो गांव भी काफी तरक्की याफ्ता हो रहे हैं। तो इस रिवायत में बात झोपड़े की है और ये सहाबी कोई नया झोपड़ा भी नहीं बना रहे थे, या ऐसा भी नहीं कि बना हुआ था और उसको गिरा के फिर नवा के अब थोड़ा ठीक ठाक, जैसे एक मकान है इंसान का ठीक ठाक है वो चल सकता है, लेकिन एक शौक के नहीं पूरा गिरा के नवे सिरे से बनाना है। न कोई ये फ्लैट तामीर कर रहे हैं, न कोई ये बंगला बना रहे हैं, लेकिन क्योंकि हदीस के जो अल्फाज हैं वो हैं वो नुआली जो खुसन लना, और खुसन कहते हैं टूटे हुए झोपड़े को, कि जो टूट गया था रहने की वजह से, जूना हो गया होगा, इस्तेमाल करते करते वो बूसीदा हो गया होगा, पुराना हो गया होगा, गिर गया, उसको ठीक कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है इस दरमियान में भी सोच तो उसी की तरफ लगी हुई होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मुतवज्जे कर रहे हैं कि देखो मौत का मामला मैं इससे भी ज़्यादा जल्दी देख रहा हूँ, यानी तुम ये सोच रहे हो कि इसमें तुम रहोगे और मरम्मत करने के बाद 2-4 साल ये चलेगा, तो तुम क्या समझते हो कि 2-4 साल के बाद मौत आएगी? हुजूर ने फरमाया मौत का मामला तो इससे भी जल्दी, मा अरल अम्र इल्ला अजल मिन जालिक। असल में ये फरमाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की तरबियत फरमा रहे। देखिए सहाबा ही है इन बातों के सही माना में मुस्तहिक इन पर अमल करने के, वरना हमारा तो तसव्वुर भी इन चीज़ों की तरफ नहीं पहुंचता है। तो नबी करीम ये तरबियत फरमा रहे हैं कि देखो ये बात ठीक है कि झोपड़ा टूट गया है, मरम्मत की ज़रूरत है, इसलिए करवा ली तो कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन हमेशा जो चीज़ सामने रहनी चाहिए वो यही रहनी चाहिए कि मैं इसको कितना भी अच्छा बना लूँ या कितना भी आगे की सोच के बना लूँ, लेकिन जितना मुझे इसमें रहना है शायद उससे पहले पहले मेरी मौत आ जावे, मौत का मामला तो उससे भी पहले जल्दी है। इसलिए आज ही असर की नमाज के बाद जो तालीम की गई, उसी तालीम के अंदर हजरत शेख ने फजाइल सदकात में एक वाक्या लिखा है एक बादशाह का, कि उसने बहुत बेहतरीन बंगला बनाया, मकान बनाया और खूबसूरत तामीर, एक से एक चीज़ फिटिंग, जो चीज़ की ज़रूरत थी वो करवाई। फिर जब पूरा मुकम्मल हो गया, तामीर हो गया, तो सब रिश्तेदार मेहमानों को सबको इनविटेशन देकर मकान देखने के लिए बुलाया, और उसके बाद खाना लगा हुआ है, बेहतरीन टेबल पर सजा हुआ है, सारे खा रहे हैं और ये टांग पे टांग चढ़ाकर, जैसे बैठते हैं ना बाज लोग, एक टांग पे वो उठाई और दूसरी रखी उस पर उठा के, कि थोड़ा वट लगे इसकी वजह से कि मैं हूं कुछ इसकी वजह से। इसलिए हुजूर ने हर ऐसे मामले पर तरबियत फरमाई है जिसकी वजह से इंसान में तकब्बुर टपकता हो। इसलिए पैंट के लटकाने के ऊपर भी हुजूर ने तरबियत फरमाई, यानी पाजामा टखनों से नीचे अगर जा रहा है तो हुजूर ने फरमाया कि अगर तकब्बुर की वजह से ये लटकाया है कि बड़ा मालूम हो, तो हुजूर ने फरमाया कि ये जहन्नम के अंदर दाखिल होगा। तो वो शख्स जो है, वो बादशाह, वो टांग पे टांग चला कर बैठा हुआ था, किसी ने गेट पर आकर जोर से दस्तक दी, इतनी जोर से दस्तक दी कि पूरा महल गूंज गया उसकी वजह से। तो दरबान दौड़े दौड़े, भाई क्या है? तो एक झोला था लटका हुआ गले के अंदर, फकीर जो मतलब बापू जैसा, तो वो ऐसा लटका हुआ था फकीर जैसा झोला, भाई क्या है? कहा कि अपने बादशाह को भेजो मेरे पास। तो पहले तो उसको ऊपर से नीचे देखा ही होगा, बादशाह तो उससे मिलेंगे। तो खैर कहा जाके कहो तो सही मैं मिलना चाहता हूँ बादशाह से। तो सारे के सारे, जाहिर सी बात है वो आवाज बादशाह तक भी पहुंची थी, बादशाह ने दरबानों को बोला भाई क्या है? कहा एक फकीर है और इसी तरीके से आपसे मिलना चाहता। तो उसने बादशाह ने, क्या तुमने मामला निमटा नहीं दिया, यानी तुमने पता नहीं दिया उनको, वो मेरे पास आएगा?
जाहिर सी बात है, बड़ा आदमी छोटा आदमी से कहाँ मिलेगा, उसकी तो शान कम हो जाएगी। तो फिर दोबारा उसने जोर से दस्तक दी और बहुत जोर से। तो उस मौके पर जब सब दरबान पहुंचे तो वो खुद ही अंदर दाखिल हो गया था। और दरबानियों ने जब उसको पकड़ा, भाई क्या है, कहा कि बादशाह से जाकर कहो कि मैं मलकुल मौत हूँ और आपको लेने के लिए आया हूँ। बादशाह परेशान हुआ और कहने लगा कि मुझे अभी ये मामला करना, मुझे इतना टाइम दे दो, बस इतनी मोहलत दे दो कि मैं ये कर लूँ, ये समेट लूँ। कहा कि जब हम आ जाते हैं तो फिर किसी चीज़ की मोहलत नहीं मिलती है। और बस उसी मौके पर उसकी रूह कब्ज कर ली। मा अरल अम्र इल्ला अजल मिन जालिक, बनाया था कितने अरमानों से कि अभी सब निकलेंगे, तो तारीफ करते हुए निकले थे, वाह वाह बहुत अच्छा बनाया, बहुत बेहतरीन बनाया, कोई कमी और कोई नुक्स इसमें बाकी नहीं रखा है। नुक्स पर एक बात याद आई, पढ़ने के जमाने में पढ़ी थी कि एक पेंटर ने बहुत खूबसूरत एक पेंट बनाई और उसमें लोगों से ये कहा कि इसमें कोई कमी हो तो वो निकाल कर बताओ। और आम तौर पर होता ये है कि कमी पर लोगों का चश्मा बहुत लंबा तेजी से चलता है ना, कमी वाली बहुत तेजी से, कि किसी का फोल्ड निकालना तो बहुत तेजी से, और अगर अच्छाई तलाश करनी हो तो वो मुश्किल होता है। इल्ला ये कि अल्लाह तबारक व ताला ने मुस्बत पॉजिटिव सोच इंसान को दी हो। तो उसने लगाई बहुत खूबसूरत, तो एक शख्स आया और वो वहां पे निशान करके नुक्ता करके चला गया कि ये समझ में नहीं आ रही, ये यहाँ पर कमी है। दूसरा आया, उसने थोड़ा उसके बाजू में निशान लगाया, तीसरा, ऐसे सारे आते गए। दूसरे दिन जब वो पेंट देखी तो पूरी पेंटिंग गायब थी, सिर्फ निशानी निशान उसमें नजर आ रहे थे। ये बड़ा परेशान हुआ तो किसी समझदार शख्स के पास गया कि भाई मैं क्या करूं, इस तरीके का मामला हुआ है। कहा फिर वही पेंटिंग बनाओ और फिर लगाओ और अब जुमला बदल दो, और जुमला बदल कर अब ये लिखो कि अगर इसमें कोई आपको कमी नजर आए तो आप ही इसको सुधार कर बताएं। तो दूसरे दिन जब जाकर वो पेंट देखी तो वो वैसे के वैसे ही लगी हुई थी। यानी कमियों पर निगाहें जल्दी पड़ती हैं, सुधारे पर निगाहें जल्दी नहीं पड़ा करती हैं। तो खैर, ये बादशाह का मामला हुआ। तो अब मा अरल अम्र इल्ला अजल मिन जालिक, के मौत का मामला इससे भी कहीं ज्यादा सख्त है, इससे भी कहीं ज्यादा जल्दी आने वाला है। तो अलगर्ज नबी करीम सल्लम यहाँ तक तवज्जो फरमा रहे हैं, बल्कि हुजूर ने तो अपने सहाबा की ऐसी तरबियत फरमाई, इतनी जबरदस्त तरबियत फरमाई, बाज मरतबा तो जो आपने इरशाद फरमाए, यानी एक चीज तो ख्वाहिशात वाली इंसान की होती है कि जिसमें समझ में आता है कि इसके बारे में तो होगा सवाल, लेकिन एक चीज तो बिल्कुल जरूरत की है, उसमें भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की तरबियत फरमाई। क्या हुआ कि एक मरतबा अल्लाह के नबी, तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रावी है, फरमाते हैं कि एक मरतबा हुजूर अपने घर से ऐसे टाइम पर निकले कि आम तौर पर उस टाइम पर हुजूर घर से बाहर आते नहीं थे, आपको देखा नहीं गया था, हो सकता है रात का बिल्कुल वक्त हो। जब आप निकले तो थोड़ी देर के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्हें भी नजर आए। तो हुजूर ने पूछा, अबू बकर यहाँ? फरमाया कि हुजूर भूख ने बेचैन कर दिया है, नींद नहीं आ रही है। जैसे होता है ना, हमें जब बहुत ज्यादा भूख लगी हुई तो रात को जब तक कुछ पेट में नहीं जाता है वहां तक नींद नहीं आती है। तो इन पर तो कई कई दिन गुजर जाते थे, हमारा तो रूटीन वाला उस दिन का खाना नहीं मिला तो हमारी यह हालत होती है, इनके तो कई कई दिन गुजर जाते थे। थोड़ी देर के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह भी आ गए। कहा उमर आप भी? कहा कि हुजूर भूख की वजह से बेचैन। हुजूर ने फरमाया बस जिन चीजों ने तुम्हें निकाला है घर से बाहर, मैं भी उसी की वजह से घर से बाहर, भूख की वजह से। तो हुजूर ने फरमाया कि चलो फुला अंसारी सहाबी जिनका नाम किताबों के अंदर अबुल हैसम इब्ने तैहान मिलता है कि उनके घर चलो। जब वो घर, तो ये सहाबी तो थे नहीं घर पर, अपने बाग वाग में गए हुए थे कामकाज करने के लिए। तो उनकी जौजा ने इस्तकबाल किया, उनकी बीवी ने, और बिठाया। थोड़ी देर के बाद सहाबी आ गए, सहाबी आकर बहुत खुश हो गए कि हुजूर मेरी तो किस्मत खुल गई कि मेरे घर पर तो नबी तशरीफ लाए हैं। उसके बाद जल्दी जल्दी सबसे पहले जो चीज़ें थी वो लाकर रख दी, यानी जो चीज़ें जल्दी से सबसे पहले थी वो लाकर रख दी, जैसे कच्ची पक्की अतकीचरी जो खजूर है वो सब लाकर रख दी।
और उसके बाद बाकायदा खाने का इंतज़ाम किया कि एक ज़बह की एक बकरी को, और सालन का इंतज़ाम किया, रोटी का इंतज़ाम किया। इससे मेहमान का अदब पता चलता है कि मेहमान जब भी सबसे पहले घर आवे, तो जैसे हमारे यहाँ पानी देने का रिवाज है कि सबसे पहले पानी पेश करते, तो पानी और यूपी वगैरह के अतराफ में चले जाए, वो पानी वगैरह पेश नहीं करते, सबसे पहले वो खाने की कोई चीज़ पेश करते हैं कि उस, तो ऐसा होना चाहिए, मेहमान आए सबसे पहले तो पानी, जो रिवाज एक यानी एक थक कर आया है तो वो समझ में आ रही है, लेकिन पानी ही से उनका इस्तकबाल हो, यानी यही मेन चीज़ समझ ली जावे तो ये बेहतर नहीं है। मेन चीज़ आप ये समझे कि अगर पानी की प्यास है तो वो पी लेवे, उसके बाद घर में जो चीज़ मौजूद है, खजूर है या ऐसी कोई खाने की चीज़ मौजूद है जिसको हम घरों में आम तौर पर रखते हैं, चवाणा रखते हैं या ऐसी कोई चीज़ें, तो वो पेश कर दी जाए, क्या हर्ज है इसमें। फिर उसके बाद उसके खाने का इंतज़ाम, जैसे देखिए ये सहाबी के अमल से ये बात, तो खैर उन्होंने गोश्त पकाया, हुजूर के सामने पेश किया, सहाबा ने खाया, हज़रत अबूबकर, हज़रत उमर और हुजूर ने। जब खाना मुकम्मल हो गया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की आयत पढ़ी। क्या आयत पढ़ी? सूरह तकासुर की, सुम्म लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम, कल कयामत के दिन तुम्हें इन्हीं नेमतों के बारे में पूछा जाएगा। हालांकि बहुत भूख में खाई है ये नेमत, बहुत भूख में खाई है, लेकिन उसके बावजूद, शदीद भूख के बावजूद सहाबा की तरबियत ये फरमा रहे कि इन नेमतों के बाद भी तुम्हें सवाल होगा। इसलिए अजीज बुजुर्गों, हदीस का मुताला करते हैं तो हर ऐसा मौका जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये महसूस करते कि दुनिया के इस काम में लगकर आदमी आखिरत से गाफिल हो रहा है, तो आप फौरन इसलाह फरमाते, फौरन तवज्जो दिलाते। इसलिए हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि लोग तमन्नाएं करते हैं, और जैसे हमारी भी तमन्ना होती है कि भाई यार ऐसे समाज में है कि कंटाल गए, परेशान हो गए, काश के नबी के ज़माने में होते तो बहुत अच्छा होता, वहाँ क्या होता। तो ये उस ज़माने में होते बड़ी फ़ख्र की चीज़ें, लेकिन ऐसी मशक्क़तें उन्होंने उठाई थी। हमसे 2 दिन का भूख और 2 दिन का फाका बर्दाश्त नहीं हो पाता है, तो सहाबा का तो ये मामला था। इसलिए बात तो यहाँ से चली थी झोंपड़े बनाने के ताल्लुक से, तो आदमी कम से कम ये तो तसव्वुर रहता है कि ये 6-8 महीने चलेगा, तो नबी तवज्जो इस जानिब दिला रहे हैं कि मौत इससे पहले जल्दी आने वाली है। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि किसी आदमी को अल्लाह ताला ने रहने के लिए इत्मीनान की जगह दी हो, यानी बहुत घर है, छोटा सा है लेकिन सुकून है, रह रहा है इत्मीनान से, और दूसरी चीज़ बदन तंदुरुस्त है, और तीसरी दिन एक दिन का खाना है घर में सिर्फ, बस आज पके इतना, तो फरमाते हैं कि ये इसको पूरी दुनिया मिली हुई है, इस शख्स को बहुत ज्यादा मालदार होना या बहुत खाना होना, बहुत सारी चीजें होने पर मालदारी नहीं है, इतना खाना हो, इतना ज्यादा चीजें हो, क्योंकि इंसान अगर बीमार पड़ा हुआ है तो क्या खाएगा, सीधी सी बात है, नोट तो नहीं खाएगा 2,000 रुपए की, खाना तो खाना ही है, लेकिन बीमार पड़ा हुआ है तो वो क्या खाएगा। तो इसलिए ये चीजें हैं, तो बहुत सही सालिम है, इसलिए ज़रूरत इस चीज़ की है कि इस जानिब हम मुतवज्जे होने वाले बने, वरना होता यह है कि आदमी जब मकान तामीर करता है करे, लेकिन जहन में ये रखे कि ज़रूरत के लिए तामीर कर रहा हूँ, सिर्फ ज़रूरत के लिए, जिसमें न कोई दिखावा हो और जिसमें न कोई और फजूल खर्ची हो, और जिसमें न ऐसी चीज़ें डाल दी जावे कि अगर नहीं भी डाली जाती फिर भी मकान हो जाता ठीक ठाक। वरना हो, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ताजिर का किस्सा लिखा है किताब के अंदर, कि एक मरतबा में एक ताजिर एक बिजनेसमैन के पास बैठा हुआ था, जब उससे मुलाकात हुई तो वो कहने बूढ़ा था, बहुत बूढ़ा था, और बूढ़ों के अंदर तमन्नाएं और ज्यादा पैदा हो जाती है, तो वो कहने लगे कि मेरी तिजारत फुला मुल्क के अंदर है, यानी उस जगह पर, और वो सब बताने के बाद अब इसको सब सौंट देनी है। कैसे सौंटनी है उसको उसने मुख्तसर करते हुए बताया कि देखिए ज़िंदगी में सब तमन्नाएं अल्लाह ने पूरी करवा दी, जैसे हम कहते हैं ना कि भाई अल्लाह ने हज भी पढ़ा दिया, मकान भी बना दिया, बच्चों की शादियां भी हो गई है, कोई तकलीफ नहीं है, फिर उसके बाद एक तमन्ना अलग से निकलती है जो खुद अपने अंदर बहुत लंबी तमन्ना होती है, बस ये बन जावे तो फिर कंप्लीट। तो ऐसे ही ये शख्स भी कहने लगा कि
सारी तमन्नाएं मेरी पूरी हो गई है, बस एक तमन्ना बाकी है। और उसकी तमन्ना सुने कि वो कहता है कि मैं एक लास्ट सफ़र करना चाहता हूँ, तिजारत बिजनेस टूर पर मैं जाना चाहता हूँ एक आखिरी मर्तबा। और उसने पूरी टूर गिनाई कि मैं सबसे पहले जाना चाहता हूँ ईरान, ईरान जाकर वहाँ से गंधक लेकर आऊँगा, एक मखसूस किस्म की चीज़ होती है, और उसको ले जाकर मैं उस ले जो वहाँ से उसको लेकर आऊँगा, और उसको ले जाकर मैं किसी और जगह, चीन का उसने नाम लिया कि चीन में बेचूंगा, इसलिए कि चाइना में उस चीज़ उस ज़माने में, शेख सादी के ज़माने, कि इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा मांग है। वहाँ उसको जब बेचूंगा डिमांड के मुताबिक तो नफ़ा बहुत ज़्यादा मिलेगा, फिर उस नफ़े से मैं वहाँ से चीनी बर्तन खरीदूंगा और उन बर्तन को ले जाकर मैं रोम रोम जाके बेचूंगा, रोम में, रोमन जिसको कहते हैं, वहाँ ले जाकर उसको मैं बेचूंगा। फिर वहाँ, क्योंकि उसकी वहाँ बहुत डिमांड है, वहाँ से फिर मैं कपड़े खरीदूंगा और कपड़ों को खरीद कर मैं हिंदुस्तान ले जाऊंगा, इसलिए कि वहाँ बहुत डिमांड है, उनको मैं वहाँ बेचूंगा। हिंदुस्तान से फिर मैं फौलाद खरीदूंगा और फौलाद को खरीद कर हलब उस जगह का नाम लिया कि उसको वहाँ जाकर बेचूंगा, और फिर हलब से मैं शीशा खरीदूंगा और उसको ले जाकर यमन बेचूंगा, और यमन की चादर बड़ी मशहूर है, मैं वहाँ से लेकर आऊंगा और उसको यहीं पर फिर ईरान बेचूंगा, और ये सब सेट हो जाएगा। वो सब सेट करके फिर आखिर में एक छोटी सी दुकान खोलूंगा और इत्मीनान से उसमें बैठूंगा। शेख सादी फरमाते, मैं सोच रहा था कि अभी इसके पास है टाइम कितना, है वक्त किसना, ऐसा तो है नहीं शेख सादी के ज़माने के अंदर एक फ़्लाइट पकड़ी ईरान से सीधा चीन, सीधा रोम, और एक हफ्ते के अंदर पूरी ये 7 मुल्क का सफ़र करके आ गए। भाई उस ज़माने के अंदर तो घोड़ों पर या पैदल या काफलों के साथ ऊँट के जरिए से पहुँचना, यानी ये सफ़र कितना लंबा होगा। शेख सादी फरमाते, इतना लंबा सफ़र तय करने के बाद भी ये नहीं सोच रहा है कि मस्जिद पकड़ लूँगा, ये सोचने के भाई छोटी सी दुकान करके बैठूंगा उसके ऊपर। तो ये तमन्नाओं का हाल है। शेख सादी ने कुछ अशआर कहे हैं फारसी के, जिसका मैं तर्जमा आपको सुनाऊं। उन्होंने कहा कि तुमने सुना है गौर के सहरा में एक बड़े सिपे सालार और बड़े मालदार ताजिर का सामान एक ऊंट पर था, और वो ऊंट मारे भूख के इधर गिरा और सामान इधर गिरा। फिर उसने एक बात कही कि दुनियादार की इन तंग निगाहों को या तो कनाअत भर सकती है या फिर कब्र की मिट्टी, यानी दुनियादार की असल जो आंख की जो भूख है, पेट की जो भूख है इंसान की, उसको दो चीज, या तो कनाअत, बस अल्लाह जो मिला बस, तो ये भर जाएगा उसका पेट, या तो फिर मर जा। वो मर गया तो फिर अब कोई तमन्ना नहीं, वरना तो हिरस, लालच और ज्यादा हासिल करने की तमन्ना तो फिर तो कभी भी पूरी नहीं होगी। अब देखें कि आज दुनिया के अंदर क्या से क्या नहीं हो रहा है, कि आप जैसी चीज करना चाहते हैं दुनिया के अंदर, जैसे जैसा मकान या कपड़े या खाना, यानी पहले तो खाना इंसान घर में अच्छा लाकर पकाता था, फिर होटल के अंदर, फिर 5 स्टार के अंदर, फिर समंदर के अंदर, अब तो हवाओं में ले जाकर खाना खिलाया जाता है। क्यों? इंसान के पास पैसा आया, उसकी ख्वाहिशात बढ़ी, तो लोगों ने उसके मुताबिक उसके लिए आसानियां की कि आप आओ पैसे खर्च करो, हम आपको ये सहूलियात देते हैं। तो ख्वाहिशात की कोई खत्म होने वाली चीज नहीं है। इसलिए अजीज बुजुर्गों, इस रिवायत को लाने का मकसद ही ये है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी का जहन इस जानिब मुतवज्जे करना चाह रहे कि असल जो चीज तैयारी करने की है वो मौत की तैयारी है। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل على محمد كما أنت أهل وافعل بنا ما أنت أهل فإنك أهل التقوى المغفرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب